नमस्कार दोस्तों, आपका मेरे YouTube चैनल नेचुरल हेल्थ टिप्स में स्वागत है। आज मैं आपको सर्दी, खांसी, नज़ला, कफ का एक बहुत ही ज़बरदस्त नुस्खा बताऊंगी। जैसा कि आप सब जानते हैं कि कोरोना काल चल रहा है। इस टाइम अधिकतर लोगों को नज़ला, खांसी, कफ की शिकायतें चल रही हैं। जो मैं नुस्खा आपको बताने जा रही हूँ, इस नुस्खे के लिए केवल आपको 5 चीज़ों की आवश्यकता है। 1 चम्मच सौंठ पाउडर, आधा चम्मच दालचीनी पाउडर, 4 लौंग, 12 काली मिर्च और 4 चम्मच शहद। काली मिर्च और लौंग को हम पीसकर चूर्ण बना लेंगे। फिर इन चारों चीज़ों को, सौंठ पाउडर, दालचीनी पाउडर और काली मिर्च और लौंग के चूर्ण को हम 4 चम्मच शहद में मिक्स कर लेंगे। तो हमको ये मिक्सचर प्राप्त हो जाएगा। अब यदि कोई सर्दी, खांसी, कफ से पीड़ित है तो उसको इस मिक्सचर में से दिन में 3 या 4 बार 20 बूंद लेनी है। लेकिन ध्यान रखना है कि इस मिक्सचर को लेने के बाद आधे घंटे तक कुछ भी खाना पीना नहीं है। यदि हम बिल्कुल स्वस्थ हैं, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, सर्दी, खांसी या कफ की कोई समस्या हमारे साथ नहीं है, तो भी हम दिन में 1 बार इसको ले सकते हैं। देखिए ऐसे जो ये नुस्खा मैंने बताया है, इसमें प्रयोग होने वाली सभी चीज़ें आप सबके रसोई घर में आसानी से उपलब्ध होंगी। तो यदि आप नज़ला, खांसी, कफ, गले की खराश से पीड़ित हैं तो इस नुस्खे को ज़रूर प्रयोग करके देखें। यदि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, जिससे कि नए वीडियो आप तक जल्द पहुंचते रहें। धन्यवाद।